दूध पिलाने के बाद में डकार दिलाना 2 चीज़ों के लिए ज़रूरी है। फर्स्ट चीज़ ये है कि दूध पिलाते वक़्त बच्चा दूध के साथ-साथ थोड़ा गैस भी स्वॉलो कर जाता है। ये गैसेस की वज़ह से बच्चे को डिस्कम्फर्ट होता, बहुत सीने में जलन होती और पेट में दर्द भी आता, कॉलिक बोलते हैं इसको। तो ये कॉलिक प्रिवेंट करने के लिए और गैसेस को कम करने के लिए हमको डकार दिलाना। दूसरी चीज़, अगर हम ठीक से डकार नहीं दिला के बस बच्चे को ऐसे ही सुला दिए, तो क्या होता? बच्चा सो गए बाद में अगर डकार लिया, तो खुदा ना खास्ता कभी उल्टी के जैसा भी दूध आता ना, तो ये बच्चा सोया हुआ रहा और बच्चे को उल्टी हो गई दूध की, तो ये दूध निकल के वापस सांस की नली में जाने का चांस रहता है, जिसको एस्पिरेशन बोलते हैं। तो ये एस्पिरेशन प्रिवेंट करने के लिए भी बर्पिंग बहुत ज़रूरी है।